एंड वेलकम टू अनदर न्यू व्लॉग। हम क्या कहते हैं, हमारे एज के लोग बेसिकली बोलते हैं कि विंटर्स आर रियली ब्यूटीफुल, स्पेशली इन द मॉर्निंग्स एंड देयर इज सनराइज, देयर इज फॉग अराउंड। बट एक सच बात, हम में से कोई सुबह उठता नहीं है स्पेशली इन द मॉर्निंग। बट नन दिलेस हमने डिसाइड किया कि चलो इस बार हम सुबह निकलेंगे, कहीं आसपास राइड पे जाएंगे और विंटर के मॉर्निंग्स का मज़ा उठाएंगे। सो इस बार राइड में हमें ज्वाइन कर रहे हैं एज यूजुअल हमारे मिस्टर राइडर प्रोवाइडर नेक्स्ट एंडी एंड माइकल, जिन्होंने हाल ही में रिसेंटली एक ब्रांड न्यू BS6 हिमालयन लिया है। एक एंडी के पास है रेड कलर और माइक के पास है सिल्वर कलर। सो सुबह के 5:30 अलार्म हो चुके थे सेट और हम हो चुके थे तैयार, और बाकी क्या रहेगा, निकलना। तो चलिए निकल पड़ते हैं। गुड मॉर्निंग। वेल आई वोंट लाई, इतना इजी नहीं है सुबह उठना, बट जस्ट लाइक एनी अदर पीपल प्रॉब्लम होती है। बट देन व्हेन यू वेक अप अर्ली यू गेट टू सी सच सीन्स, you see all those fog and the sunrise is yet to happen. Okay, all fog and sunrise is yet to happen. So basically it's weekend and whole group joined us for a short ride. कहीं पर जाते हैं, जो हमने सोचा वीकेंड है तो कहीं पर जाते हैं, सनराइज़ का मज़ा लेते हैं और आगे आगे देखते क्या होता है। So as you guys can see, like literally without gloves and everything, no preparation, आते हैं तो ऑलमोस्ट हाथ सूज गए हैं, इतनी ठंड लाइक लिटरली। एंड थैंक गॉड थोड़ा थोड़ा धूप आ गया। सो यूँ ही हम चलते चलते आ गए हैं खुमलुंग पार्क। सो बेसिकली इट्स इन ATC, ज़्यादा दूर नहीं है, थोड़ा हल्का फुल्का चलाते चलाते आगे। बहुत ठंड थी और यहाँ पर आके पहुँचे। नाउ ऑल द बाइक्स आर पार्क्ड अप एंड थोड़ा फ़ोटो वोटो खींच रहे हैं। एंड बहुत ठंड है, थोड़ा चाय वाय पियेंगे और फिर देखते हैं, वापस चलते हैं शहर की तरफ। बेसिकली ये होता है टू व्हीलर पे होने का फ़ायदा। वो पीछे देख रहे हो, वो है मेन रोड। पीछे था, जो पीछे है वो मेन रोड है। एंड सडनली वी कम अक्रॉस दिस ऑफ रोड पैच एंड इट्स सो ब्यूटीफुल एंड इट लीड्स जस्ट राइट डाउन देयर एट द स्ट्रीम। And that's the off-road patch. See, it goes from here till down in the stream. Wow, really beautiful. उस ऑफ रोड पैच में थोड़ी देर थोड़ा फ़ोटो खिंचाया, थोड़ा ऑफ रोडिंग किया, मज़े किया। एंड बाय देन इट वाज ऑलमोस्ट 10 AM एंड उस वक्त हाईवे में धीरे धीरे ट्रैफिक चालू होना शुरू हो गया था और गर्मी भी लगने लग गई थी। एंड टू बी ऑनेस्ट, ये सब बातें साइड में, नींद आने लग गई थी क्योंकि हम सुबह के 5 बजे उठे थे। देखो एक नॉर्मल बात है, लेकिन हमारे लिए नहीं है क्योंकि हम लेट से सोते हैं और लेट से जगते हैं। So last but not the least, well 80% of my viewers watch my video but don't subscribe and go, यार कर दो यार subscribe और like video में, it's free of cost and it harms nothing to support someone, है ना। So
With that said, if you love this video, don't forget to give this a like, and so don't forget to subscribe. I'm saying this once again, and see you in my next vlog. Till then, stay safe, take care, and कर दो यार सब्सक्राइब, थोड़ा सपोर्ट आ जाता है, खुशी मिल जाती है, कर दो.